दोस्तों ऐसा नॉर्मल हॉर्न तो आपकी बाइक में भी लगा हुआ, लेकिन इसकी आज आवाज़ चेंज करेंगे। आवाज़ चेंज करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, पहले मैं इसकी आवाज़ सुनाता हूँ आपका, फिर इसकी आवाज़ चेंज करके दिखाएंगे। तो इसकी नॉर्मल आवाज़ दोस्तों ऐसी है, ठीक है। आवाज़ चेंज करने दोस्तों इसके ऊपर बड़ा नट खोलना पड़ेगा और इसका ढक्कन हटाना पड़ेगा। ढक्कन हटाने के बाद इसमें हम क्या लगाएंगे, एक प्लेट लगा देंगे। प्लेट लगाने के बाद इसकी आवाज़ ऐसी हो जाएगी दोस्तों कि आप सोच भी नहीं सकते। तो उससे पहले आवाज़ चेंज करने से पहले आप दिलराज भाई की बात सुनिए, उसके बाद सुनिए आवाज़। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है।